And when I announce, raise your hand. Only those who have given the name, they will raise their hand very quietly. Teachers will come or some volunteers will be there with the mic. Only then you have to come here down and speak the question. Only then you can ask. But if time doesn't permit us, then maybe it will be cancelled. Okay? Then don't get disappointed and you people will be very, very calm and quiet throughout the session. Promise? Yes. Thank you. Okay. Yes, here we have a unique creation of God. Tiny little Kautilya Pandey. Just within few minutes, he will be with us. Take your seat. Which seat? Where you would like to sit? Yahan baithoge? Baithiye. Yes. Abhi comfortable? Aapko acha lag raha hai? Haan. Comfortable ho? Haan. Okay. Sit down. Aap in sab bachchon se milna chahoge? Haan. Ye hamare school ke bachche आपके मिलने का वेट कर रहे थे. आप जाके हाथ मिला के मिलोगे सबसे? मिलना चाहोगे? ओके. आई वुड लाइक टू कॉल अपॉन हिज फादर मिस्टर सतीश शर्मा जी ऑन द स्टेज. आई वेलकम हिज फैमिली मेंबर्स, फादर, मदर एंड हिज सिस्टर इज ऑल्सो देयर एंड Vatsalya Gram committee members. We all welcome you, sir, here. कहते हैं प्रतिभावान का गुण यह है कि वह मान्यताओं को हिला देता है. एक 5 साल के बच्चे के बारे में अगर हम बात करें तो हमारे सामने क्या आता है? जस्ट एक रंग बिरंगे उसके टॉयज, कुछ अल्फाबेट्स, कुछ वर्ड्स या उन वर्ड्स से कुछ सेंटेंस बनाना. शायद हम उस बच्चे से उसके खुद के बारे में जानकारी भी अच्छे से ना ले पाए. लेकिन आज हमारे बीच एक 5 साल का बच्चा कुदरत की देन और उस कुदरत का करिश्मा ही कह सकते हैं, जो ना कि सिर्फ अपने बारे में बल्कि पूरे विश्व का ज्ञान अपनी चुटकियों में रखता है. और उसको पूरे विश्व का ज्ञान, आप कुछ भी प्रश्न उससे पूछें, वो आपको मोह जवानी जवाब दे सकता है. तो क्या आप नहीं समझते ये एक कुदरत का करिश्मा ही है? Do you agree? Yes. Okay. Dear children, Kautilya is hailing from Kuhad village in Karnal in Haryana. He is often called mini encyclopedia. His extraordinary power of grasping and recalling various facts have attracted psychology expert of Kurukshetra University to investigate his learning capabilities. They observed that this child's IQ stood as 130, fairly above than the average range. Overall, the average range of 90 to 110 expected of a child of this tender age. इस होनहार प्रतिभा को उभारने का श्रेय बेशक उसके परिवार को जाता है. कौटिल्य के दादाजी श्री जे के शर्मा, जो कि एक रिटायर्ड टीचर हैं, उनके पिता श्री सतीश शर्मा, जो हमारे सामने ही हैं, वो भी शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं. उनकी माता मिसेस सुनीता शर्मा, वो भी एक अध्यापिका है. तो हम कह ही सकते हैं विद्या का वास तो इस बच्चे के रोम रोम में तोड़ रहा है. माय डियर स्टूडेंट्स, क्रेडिट गोज टू हिज फैमिली एज दे वर एबल टू सस्टेन एंड नर्चर द इनक्विजिटिवनेस इन द चाइल्ड एंड द क्यूरियोसिटी ऑफ द एक्सेप्शनल चाइल्ड. देयर पेशेंस हैज वेल पेड ऑफ. As Kautilya today appears on various TV channels, he has been invited on to KBC
on the Children's Day and everyone acknowledges that Kautilya Pandey is a celebrity today. But we must not forget curiosity and inquisitiveness and the urge to understand everything learned is what actually kindled this bright talent. Now, I would like to request our Vice Principal Ma'am, Shri Jayashree Churariya, please come up on the stage and felicitate this child. Jordan Kariyo se Abhinandan. We feel today he is like a little Goenka, right? There is one more surprise from our school, J.D. Goenka. Ma'am, please present him with this frame. Very nicely, one portrait is there for him. This is done by J.D. Goenka School Art and Craft staff. Who is he? Ye kaun hai? ये कौन है आप जानते हैं इसे कौन है ये कौन है किसकी फोटो है मेरी यस थैंक यू मैम नाउ वी वेलकम ऑल द अदर गेस्ट प्रेजेंट हियर नाउ कौटिल्य आप तैयार हैं आप हमारे साथ बातचीत करने के लिए हाँ हमारे बच्चों के साथ बात करने के लिए हाँ आप सूरत पहली बार आए हैं नहीं पहले आ चुके हैं हाँ आप कितने बार सूरत आ चुके हैं एक बार मैं यहाँ बैठू आपके पास हाँ ओके आप सूरत के बारे में क्या जानते हैं सूरत के बारे में आप क्या जानते हैं सूरत क्यों प्रसिद्ध है वो डायमंड और कॉटन का कॉटन है Cotton textile industries or diamond industries. Very good, very good. आप हरियाणा से आए हैं वहाँ पर तो बहुत ठंड होगी हाँ? बहुत ठंड थी हाँ. कितनी बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत सारे स्वेटर्स पहनने पड़ते हैं हाँ. बट सूरत में तो बिल्कुल ठंड नहीं है ऐसा क्यों साउथ में है क्योंकि वो साउथ में भी आउट इंडिया के वेस्ट में है इंडिया के वेस्ट में है वेरी गुड वेस्टर्न कोस्ट पर है इसीलिए हम हमारे बच्चे सूरत में स्वेटर नहीं पहनते आप कुछ गाना चाहते हो कुछ गाना सुनाना चाहते हो मैंने सुना है आप कविताएं लिखते हो आपको कविताएं आती हैं हाँ छोटी मोटी छोटी मोटी चलेगी हमारे लिए छोटी मोटी भी चलेगी तो आप हमें कविता सुनाएंगे वेरी गुड थैंक यू प्लीज जैसे आपका मन करे खड़े होके सुनाएंगे पहले पहले एक बात एक कोई बात नहीं जो उसका मन करे पर बच्चों के सामने तो नहीं हाँ बच्चों के सामने तो नहीं सुनाई थी ना कल हमारे स्कूल के बच्चे नहीं थे राइट गरीबी को मिटाने की ये बातें सिर्फ बातें हैं गरीबी को मिटाने की बातें सिर्फ बातें हैं ये जो खुद पैसे के भूखे हैं गरीबी क्या मिटाएंगे गरीबों का लहू जो आपकी गायों का डीजल है गरीबी मिट गई तो आप ये रिक्शे चलाएंगे Very good. आज कौटिल्य आपको एंटरटेन करने के मूड में है अभी एक चुटकुला सुनाने वाले हैं चुटकुला सुनाएंगे जो आपका मन करे क्या करूं पापा जी और दूसरी कविता सुनाओगे क्या
दूसरी कविता सुनाना चाहोगे? सुना दो। सुना दो। एक सुनो। पर हित वाले सुना दे, वो सुनाई। पर हित जिसका दही दोस्त जंग से बाईवान हो गया, उसका ईवान धन्य हो गया, जगमुद वह महान हो गया, रिश्ता हो तो ऐसे जैसे देगा और नजर का जिसका जो कोई हो गया नजर को दिल उस पर कुर्बान हो गया। अभिमान हो गया उसका नाम सही दिशा में आप खोल कर जो भी चलता रहा निरंतर उसके लिए लक्ष्य पा लेना मुश्किल से आसान हो गया। वेरी गुड। उसके लिए लक्ष्य पा लेना मुश्किल से आसान हो गया। इसका अर्थ बताएंगे? हाँ बताओ। इसका अर्थ है कि जिसको न शाम हो न विद्या हो न तप हो न तपस्या हो न दान हो वो पृथ्वी पे आदमी के आदमी ही ऐसे ही पशु की तरह है होते हैं। वेरी गुड वेरी गुड। जिसमें ये सब गुण ना हो वो पशु की तरह होते हैं। वेरी गुड। काको ध्यानम श्वान अल्पाहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षण देखो तो जब हम कौवे को एक पत्थर मारते हैं वो उसको लगता ही नहीं है ना, इसलिए वो एकदम से हट जाता है। ऐसे ही हमारी वो होनी चाहिए। और बको ध्यानम बुबले की तरह से ध्यान और श्वान निद्रा कुत्ते की तरह से नींद। अल्पाहारी कम खाने वाले मैं तो इसे भी महाअल्पाहारी हूँ। वेरी गुड वेरी गुड। ग्रह त्यागी का जब जरूरत पड़े घर को छोड़ देने वाला। वेरी गुड। विद्यार्थी पंच लक्षणम और सुना दे श्लोक सुना दे कुछ वो सुना। अभिवादन बोला वाओ योर ग्रेट बिल्डिंग रैड फॉर कृष्ण भगवान को
मैं बताने वाली थी, उनको पता नहीं था, तो बोली सब्जी पतौनी। पतौनी पतौनी कितना अच्छा आदमी है। और इसके बाद वो गए वो चांदनी चौक, बोला बोले वाओ यार ग्रेट प्लेस, किसने बनवाया इसको, मैं बताने वाली थी, उनको पता नहीं था, तो बोली सब्जी पतौनी। और इसके बाद बोला सूरत के बारे में, हमारे स्कूल के बारे में। सूरत की पॉपुलेशन कितनी है? ओहो, सूरत की पॉपुलेशन कितनी है, ये तो आपको ही बताना पड़ेगा। 55 लाख। ओके, वेरी गुड। हाँ जी, स्कूल की पॉपुलेशन कितनी है? वाओ, वंडरफुल क्वेश्चन। यहाँ पर 1100 से ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं। पर मेरे को ये बताना चाहिए कि ना 1100 से ज्यादा और उससे ज्यादा एक दो कितने हैं? उससे ज्यादा 6 बच्चे और ज्यादा हैं। 6 बच्चे। स्कूल का एरिया कितना है? इट इज वेरी बिग क्वेश्चन। ये तो मुझे पूछना पड़ेगा अपने प्रिंसिपल सर और मैडम से, ये तो मुझे भी नहीं पता। बच्चों से कुछ और पूछना चाहेंगे? कोई डांस में एक्सपर्ट है? बहुत एक्सपर्ट है हमारे बच्चे डांस में। और पढ़ाई में टॉपर कौन है? पढ़ाई में टॉपर भी हैं। कौन कौन है? कौन कौन टॉपर है? रेज योर हैंड्स, हु आर टॉपर इन योर क्लास। कि जिनके भी हाथ खड़े हैं सब टॉपर्स हैं। देखा, आप डांस करोगे? बड़े बच्चों के हाथ खड़े नहीं है। बड़े बच्चे, बड़े बच्चे अभी पहली बार बोर्ड की परीक्षा में जाएंगे। क्या? तो उसकी पहली बार बोर्ड की परीक्षा में जाएंगे, 10th पहली बार पास करेंगे, उसके बाद पता चलेगा। इसके बाद? और छोटे बच्चों को? छोटे बच्चों का तो अभी मार्च में रिजल्ट आया था, अभी एग्जाम होके चुके हैं, इसलिए उन्होंने हाथ खड़ा किया। हाँ, और नर्सरी के बच्चे में कौन कौन एक्सपर्ट है? बेटा, नर्सरी के बच्चे हमारे घर जा चुके हैं, अभी वो यहाँ पर नहीं है। अभी यहाँ पर 2nd स्टैंडर्ड से 9th स्टैंडर्ड तक के बच्चे आपके सामने हैं। फर्स्ट के भी गए। वो जल्दी घर चले जाते हैं। आप लेट आए ना हमारे स्कूल में, तो वो जल्दी घर चले जाते हैं। बेटा, स्कूल की छुट्टी कितने बजे होती है? उन बच्चों की छुट्टी 2 बजे हो जाती है, ये बच्चे 4 o'clock जाते हैं। 4 बजे मैं इसलिए मेरे को पानी से जल्दी वाली कार का उद्घाटन करना है। ओके, पानी की भाप से। अरे वाह, आप बड़े होके क्या बनना चाहते हो? IFS। क्या बनना चाहते हो? IFS। IFS, IFS means इंडियन फॉरेन सर्विस। इंडियन फॉरेन सर्विस, उसमें जाना चाहते हो आप? अरे वाह, वेरी गुड। आप इन बच्चों से कुछ पूछना चाहेंगे या कुछ डांस वांस करके दिखाएंगे हमें? डांस पहले। ओके, आप करेंगे कौन से सॉन्ग पे, आप बताओ, अभी वो सॉन्ग चला देंगे। नहीं, जो आपका मन करे। लुंगी डांस। चैतन्य सर, कैन वी हैव लुंगी डांस सॉन्ग हियर? आप
किसमें डाल फोन में एनी अदर सॉन्ग सर ऑन यूट्यूब सॉन्ग नहीं है सॉन्ग नहीं है आप यही सेंटर में खड़े हो जाइए यहाँ पे आ जाओ आपके स्कूल के टाइमिंग्स क्या हैं आपके स्कूल के टाइमिंग्स क्या हैं 2 बजे छुट्टी हो जाती है आप स्कूल से आके क्या करते हो घर पे आप क्या करते हो हमारे बच्चों को कुछ बताओगे स्कूल से आके मस्ती करता हूँ उसके बाद थोड़ा बहुत कौन सा चैनल देखते हो आप कार्टून चैनल देखते हो कार्टून देखते हो उसके बाद फिर थोड़ी देर टीवी देखा देन फिर क्या करते हो फिर क्या करता हूँ पापा जी नहीं आपसे पूछेंगे हम आप बताइए आप क्या करते हो अच्छा मैंने सुना है क्रिकेट खेलते हो ओके अरे वाह वेरी गुड टैप फॉर हिम वो अपने भाई बहनों से सबसे अच्छा क्रिकेट खेलता है अच्छा आपको मालूम है गुजरात का सीएम कौन है चीफ मिनिस्टर कौन है नरेंद्र मोदी उनके बारे में कुछ बताना चाहोगे उनके बारे में क्या जानते हो आप उनके बारे में उनकी क्या चीज आपको अच्छी लगती है क्या जानते हैं उनके बारे में उनकी राजनीति भी बहुत अच्छी है और उनकी है इसको दबाओगे तो बंद हो जाएगा बेटा आप ऐसे इसको पकड़ के बात कीजिए और उनकी अच्छी बात मेरे को लगती है जो बातें करते हैं और वे इतना देश को डेवलप करते हैं ओके वेरी गुड डेवलपमेंट की बातें करते हैं और कुछ बोलना चाहोगे उनके बारे में हरियाणा के सीएम कौन है हरियाणा के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी हैं ओके आप उनसे मिले हैं दिया अरे वाह वेरी गुड किस लिए दिया आपको मेरे दिमाग में कंफ्यूज हो रहा है ओके फाइन और आप किसको मिले हैं आप अमिताभ बच्चन को भी मिले हैं हाँ। आपको कैसा लगा अमिताभ बच्चन जी से मिल के बहुत अच्छा वेरी गुड आज आप कहाँ पे आए हैं आप जानते हैं हमारे स्कूल के बारे में कौन से स्कूल में आए हैं ये गोयनका ही है ये जीडी गोयनका इंटरनेशनल स्कूल सूरत है गोयन नहीं है नहीं गोयनका है जीडी गोयनका इंटरनेशनल आपकी ये फोटो बनाई है ना उसके नीचे भी हमने लिख दिया है जीडी गोयनका इंटरनेशनल स्कूल तो आपको हमेशा याद रहेगा कभी नहीं भूलेंगे आपको कैसा लगा हमारा स्कूल बहुत अच्छा आप पूरा स्कूल घूमे हैं पूरा तो नहीं कल शाम को आप ग्राउंड में थे मैं भी आई थी आपको मिलने मैंने देखा था आपको पूरा तो नहीं पूरा नहीं घूमे अभी आप घूमना चाहोगे इस प्रोग्राम के बाद हम आपको घुमा देंगे मैंने स्पोर्ट्स बच्चे खेलते हैं ना अभी जो स्टार्ट हुआ है बच्चों का टेबल टेनिस क्रिकेट सब कुछ है वो मैं अभी तक मैंने खेला भी नहीं और देखा भी नहीं अभी हम दिखा देंगे आप देखना चाहोगे ओके अभी डांस के लिए रेडी है कुछ सॉन्ग डांस करेंगे आप डांस करेंगे पहले मेरे को
स्टार्ट हुआ है क्या नहीं हुआ है। सॉन्ग इज रेडी सर, दीप्तेश सर, कैन वी हैव और कुछ जानना चाहोगे आप इन बच्चों से, कुछ पूछोगे किस कक्षा में पढ़ते हैं, उनका क्या नाम है? अच्छा, आप घर में जाके मैंने सुना आप रीडिंग करते हो, बुक्स रीडिंग करते हो, इज इट? कम नहीं करता। कम करते हो? कितनी कम? कितने देर पढ़ाई करते हो आप? मुश्किल से आधा घंटा। आधा घंटा मुश्किल से? मुश्किल से। तो आप ऐसी घड़ी में टाइम देख लेते हो? नहीं। कौन बताता है आपको मुश्किल से आधा घंटा हो गया? तो टाइम देखना आता भी नहीं। ओके, अच्छा आप थोड़ी देर मस्ती करते हो, फिर टीवी देखते हो, फिर मुश्किल से आधा घंटा रीडिंग करते हो, उसके बाद क्या करते हो? जाता हूँ। इतने जल्दी? 10 बजे तो सोना होता है। अच्छा, फिर खाना खाते हो, सो जाते हो? और शेड्यूल है 4 बजे उठने का। सुबह 4 बजे उठते हो? वाओ। तीन बजे तक जाग रहे थे? हाँ। आप ये वाला माइक ले लो। और इसके बाद सोया था एक। ओके, तो सुबह उठ के आप, आपके बेस्ट फ्रेंड कौन है? मेरे दादाजी और भगवान जी। भगवान जी? ओके। वैसे मेरे भी दादा हैं, पर मैं कहने पे मेरे को कुछ शर्म आती है। क्यों शर्म आती है? ऐसे शर्माओ नहीं आप, अब जो बोलना चाहते हो बोलो। आपके दादाजी आपके बेस्ट फ्रेंड है? हाँ। ओके, आप उनसे कैसी कैसी बातें पूछते हैं? वो आपके हर प्रश्न का जवाब देते हैं, मैंने पढ़ा। हाँ, मैं कुछ एक चीज और पूछना चाहता। पूछिए। स्कूल में लड़कियाँ ज्यादा है कि लड़के? हमारे स्कूल में लड़के ज्यादा हैं। मेरे को भी, पर दिख तो ज्यादा रही है लड़कियाँ। नहीं, वो यहाँ पे ज्यादा लड़कियाँ हैं क्योंकि ज्यादा लड़कियाँ आपको मिलना चाहती थी इसलिए वो स्टेज पर हैं, पर वैसे हमारे स्कूल में लड़के ज्यादा हैं। आधे बाहर भी गए हैं। हाँ, आप कुछ तो चले भी गए हैं, अगर छुट्टी हो चुकी है ना। भी ज्यादा है बच्चे। हाँ, ज्यादा बच्चे चले गए हैं। नहीं, बहुत कम चले गए हैं, बाकी देखो सब स्टेयर्स पे बैठे हैं, बीच में भी सब बैठे हैं, सब आपको मिलना चाहते थे। ठीक है, सब लोग बहुत खुश हैं आपसे मिलके, आपको अच्छा लग रहा है? हाँ, पर कितने बच्चे चले गए हैं? लगभग 300 बच्चे चले गए हैं। 300? और कितने बचे हैं? अभी अभी गाना शुरू है, चलो डांस करते हैं। बच्चों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के। बच्चों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के। और रजनी फैंस डोंट मिस द चांस। डांस करेगा किसी का डैडी से नहीं डरेगा।
को जो भी है करना वो कर लो, इधर ही मैं हूँ खड़ा पकड़ लो, घर पे जाके तुम गूगल कर लो, मेरे बारे में विकिपीडिया पे पढ़ लो। अरे मेरे जैसे डांस किसको आते, कोई योग राज को मैं ही सिखाते, तू घर पे आते मुस्ती के जाते, मुस्ती के वो लोग को सिखाते मेरा शहर से आइए बैठिए। अच्छा खुद बैठ जाओ। वेरी गुड वेरी गुड। हमने यहाँ पर डांस बहुत एंजॉय किया। आपके पापा बता रहे थे आप एक्टिंग भी बहुत अच्छी करते हो। हाँ। किसकी एक्टिंग आपको पसंद है, आप करके दिखाना चाहोगे? मेरे को सलमान खान की। सलमान खान, चलो हो जाइए। माइक चाहिए, माइक चाहिए ना? हाँ माइक में तभी सुन पाएंगे, पीछे तो बहुत दूर तक बच्चे बैठे हैं। कुछ बोलेंगे ना? नहीं। एक्शन एक्टिंग करेंगे। फाइन, कुछ डायलॉग बोलेंगे? हाँ हाँ माइक लीजिए, माइक। तुषिका भी इसमें लिया करो। हिंदी में वो बोलता है, दीदी बोलती है पंजाबी में। सलमान खान की एक्टिंग करेंगे इस पार्ट में। मामला अलग है। अच्छा आप ये बताइए, अभी नेक्स्ट कमिंग टाइम में देश का प्रधानमंत्री कौन होगा, आपको क्या लगता है? नरेंद्र मोदी। कौन सी अभी अभी बीजेपी दिल्ली में जो नई पार्टी उभरी है, नई पार्टी उभर कर आई है, जो नई पार्टी और अच्छी नहीं लगती आपको? अच्छी नहीं लगती? कौन सी पार्टी अच्छी लगती है आपको? बीजेपी। बीजेपी तो फुल सपोर्टर है बीजेपी के। वेरी गुड, ओके फाइन। अभी आप में से कोई एक क्वेश्चन पूछना चाहेंगे? हमारे बच्चे का जवाब देंगे, कोई आपको क्वेश्चन पूछना चाहे? आप दोगे? किसी एक बच्चे को बोलिए पूछने को, कोई एक क्वेश्चन पूछ सकता है ना? क्वेश्चन पूछे तो। अरे वाह, हजारों बच्चे भी पूछे तो जवाब देने के लिए तैयार। दीपांशी आस्क योर क्वेश्चन, वन क्वेश्चन माइक, हिंदी में। आप कौन सा कार्टून देखते हो बताओ? सबसे अच्छा तो मेरे को बेंटन लगता है, मैं देखता हूँ पर देखता हूँ छोटा भीम। छोटा भीम। Any question from this side? कौटिल्य, आपकी हॉबीज क्या है? हॉबीज में से आप क्या शौक रखते हो, किसमें रुचि है आपको, आप क्या पसंद करते हो पढ़ाई के अलावा? एक तो हमने देख लिया आपको डांस की हॉबी है आप में, ठीक है?
हॉबी नहीं है, कौन सी हॉबी है? गेम खेलना चाहते हो, ओके। फोन में, ओके। कितनी देर खेलते हो आप दिन में? डेली खेलते हो? डेली तो नहीं, शाम शाम को। शाम शाम को। अच्छा, डेली होमवर्क करते हो अपना? नहीं। होमवर्क नहीं करते हो? रात को ही करता हूँ। रात को करते हो? रात को या शाम को या दोपहर को। स्कूल से आने के बाद? ओके। एनी अदर क्वेश्चन? यस। आपको खाने में क्या सबसे ज्यादा पसंद है? कर्ड और पराठा। कर्ड और पराठा, ओके, वेरी गुड। और अपने बारे में कुछ बताना चाहेंगे? अपने बारे में कुछ और बताना चाहेंगे? कोई पूछेगा तो बताऊंगा, वैसे नहीं। ओके। आप हमारे इन बच्चों को क्या मैसेज देना चाहोगे? कुछ कहना चाहोगे इन बच्चों को? किनको कितना पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, इस बारे में कुछ बोलोगे? नहीं, मैं यही कहूँगा उनके पेरेंट्स को, यही अपने पेरेंट्स को यही कहना कि जिस चीज में बच्चे की रुचि हो उसमें ही डाले। इसलिए किसको इंजीनियर अच्छा लगता हो तो वो उनके माँ बाप कहके नहीं इसको साइंटिस्ट बनना है, इसको डॉक्टर बनना है, तो वो ऐसा नहीं करे, उसको इंजीनियर ही बनाए। ओके, वेरी गुड, वेरी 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 नाइस। बहुत अच्छा मैसेज दिया आपने। Now any question of geography also you can ask what was given to you. Yes. आप पढ़ने में इतने अच्छे हैं, आप कविता लिखने में भी इतने अच्छे हैं, कोई आपकी छोटी मोटी हमारे स्कूल में तो बहुत अच्छे बच्चे हैं, वे एक ने तो 848 पंक्तियाँ की कविता लिखी थी, वो कौन सी है, किस टॉपिक पे थी? ना नहीं, पर थी, नाम तो इसका मोहित, पर मैं ना पर को जो मैं था, मैं मेरे भाई बहन बंधु मेरे गुरु भाइयाँ और वे सब बताऊँ, हमारे स्कूल में जो बच्चे हैं ना कभी कभी तो है ना हम ना हमारे स्कूल में बच्चे मुँह से ही तैयार नहीं करते, जब वे मुँह से ही बोल देते हैं शादी। आप एक सुनाओ बिना बनाए। आप एक सुनो बिना बनाए, एक सुनो बिना बनाए। टीशा, इसका नाम टीशा है, अगला सेंटेंस कमिंग। कविता की तरह से, कविता की तरह से, इसका नाम टीशा है। ठीक ठीक है, बनाता हूँ फर्स्ट। तभी क्या करूँ? हाँ, एक आइडिया था, वैसे बोल देते हैं जैसे मरीज को। टीशा कौन से स्कूल में पढ़ती है? टीशा यह विद्यालय है बहुत प्यारा, इसके बच्चे हैं न्यारे, ये स्कूल है बहुत अच्छा, ये स्कूल के बच्चे हैं सबसे अच्छे, ये स्कूल है सबसे अच्छा, ये स्कूल के बच्चे हैं सबसे प्यारे। बना दी, वेरी गुड, वेरी गुड। दादा जी क्या पूछते हैं? आप ही पूछ लें। कौटिल्य, आपको मोदी जी से मिलने का मन है? हाँ। कैसे मिलना चाहते हो आप? कब मिलोगे? मैं 21 तारीख को। चलो जादू है, मेरी आवाज ही ऐसी है नहीं, मेरे पास तो माइक नहीं है। यही है, यस, ये मेरा माइक है। Ask some questions.
नमस्कार कौटिल्य। कौटिल्य इधर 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 कौटिल्य इधर। नमस्कार, मेरा नाम केशव मस्करा है। मैं आपसे भूगोल के सब्जेक्ट में कोई एक सवाल पूछना चाहूंगा। और मेरा सवाल है कि दुनिया की सबसे लंबी बिना टूटी हुई पर्वतमाला कौन सी है? बिना टूटी हुई सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है दुनिया की? पर्वतमाला क्या होती है वो? माउंट एवरेस्ट। वो है सबसे लंबा, वो है एंडी। करेक्ट, वेरी गुड। मेरा नाम महिका यादव है। मेरा प्रश्न यह है कि लिबिया की राजधानी क्या है? नो, लिबिया है इजिप्ट से लगता हुआ और अल्जीर। लिबिया कहाँ है बोल? कहाँ है लिबिया? अफ्रीका में। अफ्रीका में। लिबिया में कौन से धर्म के लोग रहते होंगे? लिबिया में मुस्लिम। मुस्लिम। लिबिया किस टाइप का देश है, अमीर है गरीब है? गरीब। अफ्रीका तो लगभग सारा ही गरीब है। ओके। पर उसका उसमें ना वर्ल्ड का 50% तो हीरा है। वर्ल्ड का 50% हीरा है लिबिया में। और 50% सोना। 50% सोना लिबिया में है। लिबिया में नहीं, पूरी अफ्रीका में। पूरी अफ्रीका में। ओके, वेरी गुड इन्फॉर्मेशन, वेरी गुड। ओके, हाँ जी। देखिए, मैं एक छोटी सी बात बताता हूँ। कौटिल्य केवल उतना ही जानता है जितना इसको सिखाया गया है। ये कोई सुपरमैन नहीं है। और मैंने इसलिए बोलना पड़ा क्योंकि साइकोलॉजिस्ट लोग हमें बाद में खुड़काने लग गए थे। वो फोन आते हैं उनके, भी आप क्या कर रहे हो बच्चे के साथ। हमें शर्म आने लग गई कि भाई कहीं हम इसको सेलिब्रिटी बनाने के चक्कर में तो नहीं है, कहीं हम लालच में तो नहीं है। मुझे बहुत पीड़ाएं होती हैं और यहाँ पर आने कोई और रीजन था, अदरवाइज हम कहीं जाना पसंद नहीं करते। हम केवल इसकी अब स्कूलिंग के प्रति चिंतित हैं और इसीलिए यहां पर भी आए। जब तक इसको कोई अच्छा स्कूल नहीं मिल जाता है तब तक ये खबरों में बना रहे, क्योंकि यहां पर लोग बहुत जल्दी भूल जाते हैं। और हम नहीं चाहते, क्योंकि बहुत ऐसे जितने भी बाल कलाकार हैं सुपरस्टार नहीं बन पाए आज तक। मैंने उनका अध्ययन किया बहुत ज्यादा उनका। अभी हम बॉम्बे में जो तुलसी तथागत हैं उनसे मिलने के लिए हम वहां पर जा रहे हैं बॉम्बे में उसकी, क्योंकि उसने भी कहा मेरे से जीवन में कुछ गलतियां हुई। क्योंकि तुलसी तथागत बहुत सुपर इंटेलिजेंट लड़का था, अभी लगभग 30-32 साल का है। जब वो 22 साल का था तो IIT में प्रोफेसर लग गया था 22 साल की उम्र में। लेकिन तुलसी से कहीं और आगे जाने का था। हमें ये चिंता रहती है अगर ये अच्छा है तो ये अच्छा बना रहे, ये सेलिब्रिटी भी नहीं बने और कुछ भी नहीं। और उन्होंने कहा कि क्योंकि उतना ही जानता है जितना सिखाया गया है। और यहाँ पर बहुत बच्चे ऐसे हैं कि उनके पास ऐसे अच्छे अच्छे क्वेश्चन है कि ये नहीं उत्तर दे पाएगा। केवल इसकी बात नहीं है, आप में भी ऐसे बहुत ज्यादा बच्चे अच्छे बैठे हैं जिनको बहुत कुछ आता है लेकिन वो अभी तक मीडिया की पहुंच में नहीं आ पाए, उनका अभी पता नहीं लग पाया। अदरवाइज इंडिया में एक से बढ़कर एक बच्चे हैं। और हमारी तो ये दिली तमन्ना है कि भी कौटिल्य की तरफ से हम फ्री हो जाएं, उसके बाद जो अच्छे बच्चे हैं देश के उनके लिए काम किया जाए। अभी हालांकि मेरे मन में पहले से ही था, क्योंकि आपका बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ पर, बहुत अच्छा सिस्टम है आपके विद्यालय में, कि भी आपके जो विद्यालय के मैनेजर हैं या जो भी यहाँ पर MD होते हैं उनको साथ में जोड़ा जाए। हमारे अंकल जी हैं बुधिया जी, उनको साथ में जोड़ा जाए। मैं दिल्ली उनसे मिला, राजेंद्र दुबे जी हैं, वो IITian है, उसके बाद उन्होंने UPSC क्लियर की, मतलब वो IAS भी बने लेकिन उन्होंने सर्विस नहीं की, ना कोई बड़े पैकेज पे गए, वो बच्चों को पढ़ाने में जुट गए। तो उनसे भी हमारी बातें हुई कि भी इंडिया में कम से कम एक मंच, चाहे वो आपके विद्यालय के आसपास ही या यहीं के थ्रू तैयार हो, चाहे GD गोयन का जो संस्था है बहुत बड़ी संस्था है ये, चाहे वो तैयार करें एक ऐसा विद्यालय जहां इंडिया की जो क्रीम है, इंडिया के जो रत्न है उनको ढूंढ ढूंढ कर लाया जाए, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जाए और उनको देश के लिए तैयार किया जाए। इस टाइप की मैं आपको वैसे नहीं, मैं ये हृदय की पीड़ाएं हैं, क्योंकि जब ये कौटिल्य आया तो मुझे बड़ा विचित्र सा लगा, या तो ये सब कुछ झूठ है जो कुछ ये मीडिया में दिख रहा है और कुछ सब फेक है। अगर ये वास्तविकता है, क्योंकि इसका IQ 130 से लेकर 150 तक बताया,
साइकोलॉजिस्ट लोगों ने, और जब ये कहीं भी मीडिया में नहीं आया था तो उन लोगों ने मेरे को ये कहा भी आप मीडिया को मत दिखा देना इसको, नहीं तो भूचाल आ जाएगा आपके जीवन में, आपका जीना आराम हो जाएगा। और मेरी जिम्मेदारियां पहले से कहीं बढ़ गई हैं अब कहीं ज्यादा, क्योंकि हम भी बुरे लोग नहीं, हम नहीं चाहते कि भारत के लोग हमें बद्दुआ दें कि एक इतने अच्छे बच्चे का हमने कबाड़ा कर दिया, अपने लालच के लिए कर दिया, सेलिब्रिटी बनने के लिए कर दिया या प्रचार पाने के लिए कर दिया। नहीं, मैंने उनको कहा कि मेरी बेटी मृदुल इससे डबल अच्छी थी, एक्सीडेंट हुआ, माइंड पे चोट आई, 4 साल दवाइयां चली, उस लेवल पे नहीं आ पाई। कौटिल्य है, इसको अच्छा स्कूल मिलना चाहिए, और वो तब मिलेगा जब ये मीडिया में आएगा। उसके बाद जब किसी ने भी संपर्क नहीं किया तो मुझे ऐसा लगा कि हमारे देश में चाणक्य थे, उन्होंने चंद्रगुप्त को तैयार किया, ऐसा तैयार किया कि उसने इतिहास को एक नया मोड़ दिया, और वर्ल्ड में अशोक जैसा राजा उसी साम्राज्य में पैदा हुआ जो आज तक ना हुआ है, जो केवल और केवल अपनी प्रजा के लिए जिया, अपनी प्रजा के लिए मरा। तो इस टाइप का एक सिस्टम तैयार हो, यूरोप में ऐसा है, अमेरिका में ऐसा है, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं अभी तक, न गवर्नमेंट ने किया है न किसी और ने किया है। एक ऐसा सिस्टम डेवलप हो, अच्छे अच्छे बच्चों को खोज के लाया जाए, उनके घर वालों से रिक्वेस्ट करके लेके आ जाए कि भाई ये बच्चा आप हमें दे दें, और अब आप यदि बच्चों से ज्यादा प्यार करते हैं तो आप एक और पैदा कर लें, लेकिन ये हमें दे दें, हमें देश के लिए तैयार करना है। नहीं, मैं अब हंसने की मैं पीड़ाएं कह रहा हूं, मैंने कहा था चैनल पे कहा था भाई हम कौटिल्य के लिए तैयार हैं, हम बगैर बेटे के रह सकते हैं, बशर्ते कोई ये कहे कि भाई आप इसको हमें दो, और हम देश के लिए और समानता के लिए इसको तैयार करना चाहते हैं। तो इस टाइप की एक, मैं बहुत ज्यादा लोगों से मिल रहा हूं, इस टाइप की केवल एक ही तमन्ना है कि भी कौटिल्य का अच्छी जगह एडमिशन हो जाए, जहां इसके अच्छे तरीके से परवरिश हो, और ऐसे बच्चों को हम खोजें, क्योंकि सैकड़ों बच्चों को मैं जानता हूं, वास्तव में जानता हूं, कोई मानता ही नहीं इस बात को, इसको सुपरमैन समझने लग गए। मैं नाम बताता हूं आपको, अभी इसी के विद्यालय में 4th क्लास में लड़की है, उसने इसके टीवी में आने के बाद एक नया कारनामा कर दिया, उसने 4th क्लास से लेके 10th क्लास तक जितने भी मैथमेटिक्स है सारे के सारे कर दिए, सारे के सारे कर दिए। एक और जानवी लड़की है, वो केवल 9 साल की है, 8th क्लास में पढ़ रही है, साथ में 10th की तैयारी भी कर रही है, और वो इंग्लिश एक्सेंट में और ब्रिटिश में अमेरिकन में इंग्लिश को इस तरीके से बोलते, गांव की लड़की है वो, उसको कोई मंच नहीं मिल रहा है। मैं ये अपने पीड़ाएं व्यक्त कर रहा हूं, इसलिए बोलना पड़ा क्योंकि ये क्वेश्चनिंग हुई, क्योंकि मैं इसे पीड़ित हूं बहुत ज्यादा, और मुझे डर लगता है कि कहीं ऐसा नहीं इसके कोई फॉल्ट आ जाए या कुछ और ऐसा हो जाए, कॉन्फिडेंस लेवल में कमी आ जाए, उसके कारण ऐसा हो। तो बेटे आप में भी बहुत ज्यादा बैठे हैं, वास्तव में बैठे हैं, आपके अंदर भगवान ने एक अलग टाइप का, जब इस शुरू में मैम ने यहां पर कहा कि परमेश्वर ने इसको एक यूनिक पर्सनालिटी पैदा की, कुछ ऐसे शब्द लिया, मैं ये एक कौटिल्य नहीं, सभी यूनिक है, ये मेरी बेटी यूनिक है, ये भी यूनिक है, मैं यूनिक हूं, आप यूनिक हैं, बुधिया जी भी यूनिक है, सभी यूनिक हैं। हम इस दुनिया में अलग अस्तित्व रखते हैं अपना, हमें किसी जैसा नहीं बनना है, हमें अपने जैसा बनना है, अपने आप को बिल्कुल अलग करना है। मैं आपको हृदय की बात कहता हूं, मेरी मिसेज बैठी है, कई बार ये लोग बुरा मान लेते हैं, मैं कईयों को कहता कि यार मुझे एक बड़ा दुख हो रहा है, क्योंकि अब मैं केवल कौटिल्य का पिता होकर रहेगा, 30 शर्मा तो मैं रहा ही नहीं, क्योंकि हर जगह पहले ये चर्चा हुआ करती थी भाई ये मास्टर जी हम बड़े गजब के हैं, इनके बच्चे ऐसे हैं, वो चर्चा ही बंद हो चुकी है, केवल मेरा नाम भी लोग फीड करते हैं कौटिल्य का पापा। मैंने कहा कौटिल्य ने अपने लिए किया है, लेकिन अब हम भी अपने, क्योंकि मैं अलग हूं, हम भी ऐसा कार्य करेंगे, कोई ना कोई लोग हमें याद रखें, वो कब रखेंगे, जब हम बच्चों के लिए कार्य करेंगे। तो आपके शायद यहां पर विद्यालय के MD आए हुए हैं, मैं उनसे आग्रह करता हूं कि वो इस मुहिम को बेशक अपने हाथ में लें, हम उनका सहयोग करेंगे, बहुत अच्छे अच्छे बच्चे जो मेरी नजर में, मैं इनको मिलाऊंगा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करवाऊंगा उनकी, उनको संभालें और एक बेशक नया सिस्टम तैयार कर दें देश के अच्छे बच्चों के लिए। मैं क्षमा चाहूंगा, मैंने कुछ बुरी बात कही हो, मैं अपने मिसिज से भी क्षमा चाहूंगा, वो बुरा मान जाते हैं, मेरी ये पीड़ाएं हैं, उनको अन्यथा लें। धन्यवाद। सतीश जी की इन बातों से प्रभावित होकर मनहर भाई काकड़िया, जो अपने GD गोयनका के MD हैं, इन्होंने कहा है कि भाई आप लोग टैलेंट ढूंढ के लावें ऑल इंडिया से, मैं यहाँ फ्री में पढ़ाऊंगा उन बच्चों को। सतीश शर्मा जी, आप हमेशा हमारे लिए सतीश शर्मा ही रहेंगे, जिन्होंने इतना अच्छा एक व्यक्तित्व हमारे सामने रखा है,
हमारे बच्चों को एक प्रेरणा दी है। शायद आप सबको ऐसा लगा है कि हमें कुछ करना है, लगा है कि नहीं? इस बच्चे को देख के और इनके पिता को देख के और जो हमारे चेयरपर्सन ने कहा है उनके लिए भी कि हम उन बच्चों को भी लेके आएंगे जो बहुत प्रतिभावान है पर उनको वो तरीका वो फैसिलिटी नहीं मिल रही है, हमारे स्कूल में हम प्रदान करेंगे और वो बहुत अच्छे बन के यहाँ से निकलेंगे। और इस प्रेरणा के स्रोत के जन्मदाता मैम आपको बहुत बहुत अभिवादन। मैं आपसे आग्रह करूंगी कि आप स्टेज पे आए। ये कौटिल्य के मम्मी हैं सुनीता शर्मा, इनके लिए प्लीज तालियां बजाइए। सतीश जी आप भी आ जाइए, पहले आप हैं हमारे लिए, फिर आपने ऐसा एक प्रतिभावान बच्चे को जन्म दिया उसके लिए भी सबसे पहले आपको धन्यवाद, बच्चों को इतना प्रेरणा भरा मैसेज देने के लिए उसके लिए धन्यवाद। और ये कभी नहीं लग सकता कि आपकी कोई त्रुटि हुई है, क्योंकि ये त्रुटि नहीं है, हम एक दूसरे से कहते हैं तो हमें समझ में आता है हमें क्या करना है, हमारा क्या मिस हो रहा है, और आपने हमें एक दिशा दिखाई है। और हमारे चेयरपर्सन बहुत दयालु हैं इस विषय में और उन्होंने ये कहा है और ये जब कहा है तो ये जरूर होगा। और सावर भाई और सबके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप यहाँ पे जीडी गोइंका में आए, हमारे बच्चों के लिए एक प्रेरणा स्रोत बन के आए। और कौटिल्य आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हेलो, गॉड ब्लेस यू। आप सबको बोलो आप सब बहुत अच्छे से पढ़ना और आप सब बहुत अच्छे से पढ़ना बस। सो वी से थैंक यू। ओह गॉड, He is not having that feeling कि मैं गिर जाऊंगा तो क्या होगा, कुछ नहीं, बस बिंदास मुझे करना है वही करना है। और जो सर ने कहा कि हमें किसी जैसा नहीं बनना है, हमें अपने जैसा बनना है, तो आप ये मैसेज लेके आज घर जाएंगे और आप में कोई कमी नहीं है, लेकिन अगर आप सोचते हैं आप में कमी है तो आपको उसको मिटाना है। थैंक यू एवरीवन। We'll be giving the instructions for dispersal. This side can go first.